हे व्हाट्सअप गाइस, इट्स राहुल फ्रॉम techrahul.com। और आज मैं तुम लोगों को कुछ ऐसा सुनाने जा रहा हूँ ना, क्या पता ये तुम्हें हंसा दे, रुला दे, दर्द दे, डिस्को करा दे। तो राम रहीम वाला चश्मा पहन के आंख बंद कर लो और अपना हेडफोन यानी कि ईयरफोन कान पे घुसेड़ लो। अगर हेडफोन के बिना ये गाना सुनोगे ना तो बकचोद जैसा लगेगा और मुझे गालियां दोगे, और हेडफोन के साथ सुनोगे ना तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि तुम लाइक किए बिना जा नहीं सकते। लगा ली हेडफोन? मैं चूतिया थोड़ी हूँ जो ऐसा बोल रहा हूँ यार। हेडफोन लगा लो, नहीं तो तुम लोग मुझे गालियां दोगे, और बेंचोद गालियां मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तो अपना हेडफोन निकाल लो और आंखें बंद कर लो। मैं शुरू करने जा रहा हूँ। 3, 2, 1, 0 फकिंग। अब अगर तुम्हें यह वाला म्यूजिक अच्छा लगे तो यार लाइक्स मारो, और फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम जहाँ शेयर कर सकते हो, जिसको शेयर कर सकते हो कर दो। जो शेयर करेगा मैं ऐसे सनी लियोनी का नंबर दूंगा। और अगर कहीं से भटकते बोलते चैनल पे पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब के लाल बटन को ठोक दो। मेरा पास परदेसी गार्ड का भी नंबर है। बाय। कुड़ी तू कमाल है, लगदी बेमिसाल है, पूछी जो उम्र तेरी कहती 16 साल है। मुझे ना फिक्र तेरी जो भी उम्र, मैं तो करूँ गौर क्या तेरा फिगर। 36, 26 आई डोंट केयर, या हो ओबीस पीने के बाद है सारी कैटरीना कैफ सी।